हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे इम्यूनिटी पाउडर, जो कि हमारे बेसिक मसाले किचन में है। सबसे पहले मैंने 1 कटोरी अजवाइन लिया है, फिर उससे आधा कटोरी मैंने सौंफ लिया है, फिर उससे आधा कटोरी मैंने जीरा लिया है और साथ में थोड़ी गोल मिर्च ली है और साथ में फिर मैंने इसके साथ इलायची छोटी वाली ली है और लौंग भी लिया है और साथ में दालचीनी भी हमें चाहिए। और सबको हम एक बार इसको तवे पे हल्का रोस्ट कर लेंगे। हमारा ये जब रोस्ट हो जाए तो हम उसको ठंडा करने के बाद एक पाउडर बना लेंगे। ये बहुत ही मतलब कफ और सर्दी में तो बहुत ही फ़ायदा करता है फ्रेंड्स। गर्म पानी के साथ सुबह से हम लीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स।